खबरदार में अब हम उस कंगले पाकिस्तान की फटी जेब का विश्लेषण करेंगे जो भले ही परमाणु संपन्न देश होने का दम भरता हो, लेकिन उसमें इतना दम नहीं है कि वो एक डैम भी बना सके। अपनी आजादी से लेकर अब तक दुनिया की दया और भीख पर जीते आए पाकिस्तान की माली हालत अब इतनी ज्यादा दयनीय हो चुकी है कि उसके एक हाथ में परमाणु बम, दूसरे हाथ में कटोरा, जिसे पाकिस्तानी आवाम के सामने फैलाकर डैम बनाने के लिए चंदा मांगा जा रहा है ताकि पीओके में सिंधु नदी पर प्रस्तावित डैम का निर्माण करने के लिए पैसा जुटाया जा सके। वो पाकिस्तान जिसने दुनिया में बड़ी बड़ी जंगें लड़ के दुनिया की सुपर पावर्स को शिकस्त देके आज जो मिसाइल टेक्नोलॉजी में आज इस मकाम पे खड़ा है कि सिर्फ इंडिया और इस्राइल नहीं, मगरिब के मुल्क भी पाकिस्तान के एटमी मिसाइलों की जद में। हमारा मुल्क जो काम अवामी हुकूमतों को करना है, जो लेजिस्लेचर को करना है, जो एग्जीक्यूटिव को करना है, वो करे। दुनिया में कोई मुल्क नहीं है, एक मुल्क आप मुझे बता दें जहां से किसी भी जुडिशल ब्रांच ने एक डैम बनाया। रियासत पाकिस्तान के ऐसे हालात हो गए हैं कि अब डैम्स बनाने के लिए भी हमारे पास पैसे नहीं हैं। बात बात पर परमाणु बम की धौंस देने वाले पाकिस्तान के पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि वो एक डैम बना सके। इसीलिए अब पाकिस्तान देश की जनता के आगे हाथ फैलाकर कह रहा है, डैम के नाम पर कुछ दे दे बाबा। रियासत पाकिस्तान के ऐसे हालात हो गए हैं कि अब डैम्स बनाने के लिए भी हमारे पास पैसे नहीं हैं। इस सारी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए काबिल एहतराम चीफ जस्टिस साकिब निसार को पूरी कौम से अपील करना पड़ी कि आप फंड्स दें ताकि हम डैम्स बना सकें। इस हद तक हमारी मईशत का दिवालिया निकल चुका है और ये कहना गलत नहीं होगा कि चीफ जस्टिस मुल्क की बीमार मईशत को ऑक्सीजन देने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद किसी तरह ये सिस्टम चल सके। कोई और मुल्क होता तो ऐसा सोचकर ही शर्म से पानी पानी हो जाता, लेकिन पाकिस्तान की नदियों के साथ साथ पाकिस्तानी हुक्मरानों की आंखों का पानी भी तेजी से सूखता जा रहा है, क्योंकि अगर ऐसा ना होता तो एक डैम बनाने के लिए देश की आवाम के सामने हाथ फैलाने से पहले वो चुल्लू भर पानी में डूब मरना पसंद करते। जहां से पैसा आ सकता है डैम्स के लिए उस साइड पे नहीं जा रहे, आप उस कौम से मांग रहे हैं, कौम देगी। ये तो बेचारे हर दौर में ये तैयार रहते हैं कि जी हमारी खाल भी उतार रहे हैं इस मुल्क की मोहब्बत में, लेकिन जो मगरमच्छ यहाँ से लूट गए हैं या लूट रहे हैं को उन पे भी हाथ डलेगा नहीं डलेगा। 250 बिलियन रुपीस के लोन राइट ऑफ हुए आमिर साहब जी, उनसे लेन आपने कहा था हम उनसे निकलवाएं। आप जो एक आम आदमी बेचारे को कह रहे हैं 100 रुपया दो, 200 दो, डैम 100-200 से नहीं बनते। आप आवाम से कितना इकट्ठा कर लेंगे? 5 अरब, 10 अरब, मैं कहता हूँ 20 अरब। ये 20 अरब से डैम बनते हैं? आपका ख्याल है आमिर साहब? पाकिस्तान भले ही हमें अपना दुश्मन मानता हो, लेकिन दुनिया के लिए पाकिस्तान दया का पात्र बन चुका है। भला कौन सा देश डैम जैसे आधारभूत निर्माण के लिए देश की जनता के सामने झोली फैलाता है? हाल ही में पाकिस्तान को घोर जल संकट से जूझ रहे दुनिया के देशों की लिस्ट में तीसरे नंबर पर रखा गया, जिससे चिंतित पाकिस्तान के मुख्य न्यायाधीश साकिब निसार ने पाकिस्तानी सरकार की अयोग्यता को देखते हुए पाकिस्तान में 2 डैम बनाने के लिए लोगों से चंदा देने की अपील की। उदाहरण पेश करते हुए पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने खुद सबसे पहले अपनी तरफ से 10 लाख रुपए का चंदा देने की घोषणा की। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने एक समिति बनाई और निर्देश दिया कि एक खाता खोला जाए जिसमें सभी दान एकत्र किए जाएंगे। चीफ जस्टिस की गुहार के बाद पाकिस्तानी आर्मी ने अपनी तरफ से 1 और 2 दिन के वेतन देने की घोषणा कर दी। पाकिस्तान के वित्त मंत्रालय ने चंदा जमा करने के लिए एक बैंक अकाउंट भी खोल दिया और प्रधानमंत्री बनने के सपने देख रहे इमरान खान ने यह बैंक अकाउंट नंबर अपने ट्विटर अकाउंट से सार्वजनिक भी कर दिया, जिसके बाद पाकिस्तान की आवाम ने चंदा देना भी शुरू किया। किसी ने 100 रुपए तो किसी ने 50 रुपए दिए, किसी ने 30 रुपए भी दिए। ये पाकिस्तानी बच्चे बाजोड़ एजेंसी के रहने वाले हैं, लाहौर में जूते पॉलिश करने का काम करते हैं। ये बच्चे आज पंजाब बैंक में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से खोले गए द्यामर भाषा डैम अकाउंट में एहतियात जमा करवाने आए हैं और पूरी कौम के लिए पैगाम दे रहे हैं, पाकिस्तानियों आगे बढ़ो और डैम के लिए ज्यादा से ज्यादा एहतियात जमा करवाओ। जिस 2 डैम को बनाने के लिए इन दिनों पाकिस्तान में आम जनता से चंदा उगाही की जा रही है, उसमें पहला डैमार भाषा डैम गिलगित बाल्टिस्तान और दूसरा मोहम्मद डैम स्वात नदी पर बनाया जाना है। अब जरा थोड़ा गणित भी कर लेते हैं। पाकिस्तान सरकार के मुताबिक डैमार भाषा डैम की कंस्ट्रक्शन लागत 650 अरब रुपए है। अब अगर हम ये मान लें